ନମସ୍କାର, ୱେଲକମ୍ ଟୁ ଓଡ଼ିଆ ଏଜୁକେସନ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍। ଆମେ ପଢ଼ିବା ଦଶମ ଶ୍ରେଣୀ ମାଧ୍ୟମିକ ବୀଜଗଣିତ ଦ୍ୱିତୀୟ ଅଧ୍ୟାୟ ଦ୍ୱିଘାତ ସମୀକରଣ ଅନୁଶୀଳନୀ ଟୁ ବି। ଆମେ ତାହେଲେ ଅନୁଶୀଳନୀ ଟୁ ବି କୁ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ ପଢ଼ୁଛେ। ପୂର୍ବ ଏପିସୋଡ଼ରେ ଆମେ ଦ୍ୱିଘାତ ସମୀକରଣ ଅନୁଶୀଳନୀ ଟୁ ବିର ଏକ ନମ୍ବର ପ୍ରଶ୍ନ ଆମେ ସମାଧାନ କରିସାରିଛେ। ଆଇରୁ ବି ତ୍ରିପୁଲ ଆଇ ହେଲା। ତାହେଲେ ଆଜି ଆମେ ଆରମ୍ଭ କରିବା ଦୁଇ ନମ୍ବରରୁ ହେଲା। ତାହେଲେ ଦେଖ, ଦୁଇ ନମ୍ବର ଆଇରେ ପ୍ରଶ୍ନ ଦିଆଯାଇଛି, ଗୋଟିଏ ଧନାତ୍ମକ ସଂଖ୍ୟା ତାହାର ବର୍ଗମୂଳ ଅପେକ୍ଷା ବାର ଅଧିକ ହେଲେ ସଂଖ୍ୟାଟି ନିରୂପଣ କର। ତାହେଲେ ଦେଖ, ପ୍ରଶ୍ନକୁ ବୁଝ ଭଲସେ। ଗୋଟିଏ ଧନାତ୍ମକ ସଂଖ୍ୟା ତାହାର ବର୍ଗମୂଳ ଅପେକ୍ଷା ବାର ଅଧିକ ହେଲା। ତାହେଲେ ଗୋଟିଏ ଆମେ ଧନାତ୍ମକ ସଂଖ୍ୟା ନେବା ହେଲା, ସଂଖ୍ୟା ନାହିଁ ତାହେଲେ ଆମେ ସଂଖ୍ୟା ନେବା। ମନେକର ଧନାତ୍ମକ ସଂଖ୍ୟା ହେଉଛି ସ୍କୋୟାର ହେଲା। ତାହେଲେ ଦେଖ, ଏହାର ବର୍ଗମୂଳ, ତାହେଲେ ଏହାର ବର୍ଗମୂଳ ହେବ କେତେ? ରୁଟ୍ ସ୍କୋୟାର ହେଲା। ତାହେଲେ ରୁଟ୍ ଆଉ ଏସ୍ କଟିଗଲା, ତାହେଲେ କେତେ ରହିଲା? ଏସ୍ ହେଲା। ତାହେଲେ ଦେଖ, ଆମେ ସଂଖ୍ୟାଟା ବାହାର କଲେ, ତାହେଲେ ଦେଖ ପ୍ରଶ୍ନ ଅନୁସାରେ ଦେଇଛି କ'ଣ? ବାର ଅଧିକ ହେଲା। ତାହେଲେ ଦେଖ, ଏତିକି ହେଲା। ତାହେଲେ ଦେଖ, ଏଇଟା ହେଇଯିବ କେତେ? ସ୍କୋୟାର ଏଟାକୁ ବାମକୁ ଆଣିବା, ତାହେଲେ ମାଇନସ୍ ଏସ୍ ହେଇଯିବ, ମାଇନସ୍ ଟୁଏଲ୍ଭ ହେଇଯିବ, ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଜିରୋ ହେଲା। ତାହେଲେ ଦେଖ, ଏଇଟା ଆମେ ସମୀକରଣ ବାହାର କଲେ ହେଲା। ତାହେଲେ ଦେଖ, ଏଇଟା ମନେକର ଏଠାରେ ହେଉଛି ଏ ଇଜିକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ୱାନ୍, ବି ଇଜିକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ମାଇନସ୍ ୱାନ୍, ଆଉ ସି ଇଜିକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ମାଇନସ୍ ଟୁଏଲ୍ଭ ହେଲା। ତାହେଲେ ଦେଖ, ଦ୍ୱିଘାତର ସୂତ୍ର ହେଉଛି କେତେ? ମାଇନସ୍ ବି ପ୍ଲସ୍ ମାଇନସ୍ ବି ସ୍କୋୟାର ମାଇନସ୍ ଫୋର୍ ଏ ସି ବାଇ ଟୁ ଏ। ତାହେଲେ ଏଇ ସୂତ୍ର ଅନୁସାରେ ଆମେ ସମାଧାନ କରିବା, ଆଉ ନହେଲେ ଆଉ ଗୋଟେ ସୂତ୍ର ହେଉଛି କ'ଣ, ଉତ୍ପାଦକ ପ୍ରସେସରେ ବି ଆମେ କରିପାରିବା ହେଲା। ତାହେଲେ ଦେଖ, ଆମେ ଏଇଟା ଦ୍ୱିଘାତ ସୂତ୍ର ଅନୁସାରେ କରିବା। ତାହେଲେ ଏଇଟା ହେଉଛି କେତେ? ମାଇନସ୍ ବି ମାଇନସ୍ ବି ୱାନ୍ ହେଉଛି ମାଇନସ୍ ବି, ତାପରେ ପ୍ଲସ୍ ମାଇନସ୍ ବି ସ୍କୋୟାର, ଜିରୋ ମାନ ହେଉଛି ମାଇନସ୍ ୱାନ୍, ମାଇନସ୍ ଫୋର୍ ଏ ହେଉଛି କେତେ? ୱାନ୍ ଇଣ୍ଟୁ ସି ହେଉଛି ମାଇନସ୍ ଟୁଏଲ୍ଭ ହେଲା, ବାଇ ଟୁ ଇଣ୍ଟୁ ଏ ହେଉଛି କେତେ? ୱାନ୍। ଏତିକି ତାହେଲେ ଦେଖ, ଏତିକି ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ବୁଝିପାରୁଥିବ? ତାହେଲେ ଦେଖ, ଏଇଟା ହେଇଯିବ ମାଇନସ୍ ମାଇନସ୍ କଟିଗଲା, ତାହେଲେ ୱାନ୍ ହେଇଗଲା, ପ୍ଲସ୍ ମାଇନସ୍ ତାହେଲେ ରୁଟ୍ ମାଇନସ୍ କଟିଗଲା, ତାହେଲେ ୱାନ୍ ଏଇଠି ମାଇନସ୍ ଅଛି, ଏଇଠି ମାଇନସ୍, ତାହେଲେ ପ୍ଲସ୍ ହେଇଯିବ, ପ୍ଲସ୍ କେତେ? ବାର ଚୁ ଅଠଚାଳିଶ, ଫର୍ଟି ଏଇଟ୍ ବାଇ ଟୁ। ତାହେଲେ ଦେଖ, ଏଇଠି ଜାଗା ମୁଁ ଉପକୂଳ ଦେଇ ଦେଉଛି, ତାହେଲେ ଏଇଟା ହେଇଯିବ ଦେଖ
वन प्लस माइनस एटा को हमें मिसे देले कते हो 49 बाय 2 हला ताले एटी है जीवो देखो 1 प्लस नेबा सॉरी एटा में रूट को काटी नेबा ताले 1 प्लस 1 ताले एटा हर वर्गमूल होति केते 49 रो होति 7 ताले रूट रोटी गला एटा होति 2 हला ताले एटा है जीवो प्लस 7 बाय 2 इक्वल टू 8 बाय 2 इक्वल टू केते 4 तापरे बा s इक्वल टू 1 माइनस 7 बाय 2 इक्वल टू माइनस 6 बाय 2 ताहले केते हो माइनस 3 ताहले देखो एटा ऋणात्मक ग्रहणीय नै है संभव न है ना पहले संख्या टी कहते हैं जीवो पहले देखो तो ये संख्या टी स्क्वायर पहले कहते हैं इस नंबर में कहते हैं 4 स्क्वायर तब्यू 16 पहले संख्या टी हो ची 16 पहले देखो दो नंबर आई टा आराम से बुझी जाए जीवो अबे देखो दुई नंबर डबल आई को देखो ताहे दुई नंबर डबल आई रो प्रश्न होची गोटिए संख्या एवं ताहे रो व्युत्क्रम रो समष्टि 41/20 हेले संख्या टी स्थिर कर ताहे देखो गोटिए संख्या ताहे आमे व्युत्क्रम बाहर करिबा हला ताहे देखो आमे संख्या ता जानिने ताहे आमे नै जीवा मने करो संख्या टी होची s हला पहलो पहले देखो s रो व्युत्क्रम होची व्युत्क्रम होची उल्टा हमें जानी छे ताले 1/s हला ताले देखो प्रश्न अनुसार गोटिए संख्या एवं ताहर व्युत्क्रम रो समष्टि होची 41/20 ताले देखो एटी हे जीवो प्रश्न अनुसार सारे s प्लस समस्त दै छी 1/s इक्वल टू 41/20 हला ताले देखो एटा आमे लॉस आगु कर देबा ताले लॉस आगु हेबो s ताले की हे जीवो s स्क्वायर प्लस 1 हेलो इक्वल टू 41/20 ताहले देखो एटा हमें क्रॉस कर देबा ताहले एटा हे जीवो 20 स्क्वायर प्लस 20 इक्वल टू 41s हला ताहले देखो एटा हमें सोजे कर लेके देबा 20 स्क्वायर माइनस एटा आइबो आइबा 41 माइनस प्लस 20 इक्वल टू 0 हला ताहले एति की बाहरिला ताहले देखो एटा को हमें द्विघात सूत्र अनुसार भी हमें समाधान करिबा आ उत्पादक प्रोसेस रे भी हमें समाधान करि पाडिबा उत्पादक रे कोन एटा को हमें भाग करिबा ताहले देखो हमें उत्पादक रे समाधान करिबा ताहले एटा हे जीवो 20 स्क्वायर हला एठी होची 41 एटा को आमे एमिति भाग करिबा जेंति समाधान पई सहज हेबो ताहले एठी माइनस 25x माइनस 15x हला प्लस 20 इक्वल टू 0 हला ताहले देखो एठी आमे नै जीवा एठी कोन 5 हला कॉमन माने करो 5 एस नै किबा ताले जीवो 5 20 माइनस 5 5 25 हला ताले इथि हमें कॉमन नै जीवा केते
कर ताले इटा नहीं जीव कितने चाचू सुलो मान चार पंचा पूरी है ना ऐसी क्या ना ताले देखो आराम से बुझी जाओ तो वो आता करो ची ताले इटा जो 40x माइनस 5 आओ कितने 5x माइनस 4 है ना इक्वल टू जीरो ताले देखो इतनी जगह होनी इसके लिए भेज दो ची ताले इटा है जो 40x इक्वल टू 5 इटा है जो 5x इक्वल टू 4 हला ताले इटा है जो ला कते एस एपटा रखिबा ताले 5 बाय 4 बा कते एस इक्वल टू 4 बाय 5 हला ताले देखो दुई नंबर डबल आई भी आराम से बुझी जाथबो आशा करू छी हला एबे देखो दुई नंबर ट्रिपल आई को देखो ताले प्रश्न दै छी দুইটি ক্রমিক পূর্ণ সংখ্যার বুৎক্রম ভগ্ন সংখ্যা দ্বয়ের যোগফল 11 বাই 30 হলে পূর্ণ সংখ্যা দ্বয়কু নিরূপণ করিবা পাই আবশ্যক দ্বিঘাত সমীকরণটি গঠন করি সংখ্যা দ্বয় নিরূপণ কর হেলা তাহলে দেখো এটি দুইটি ক্রমিক পূর্ণ সংখ্যা তাহলে আমি সংখ্যা জানিনে তাহলে আমি নেই যিবা মনে কর সংখ্যাটি হচ্ছে संख्या होची एस हला ताहले क्रमिक संख्या होची एस प्लस 1 हला ताहले यार भूत क्रम हमें उल्टा जाए छे भूत क्रम होची भूत क्रम एस रो व्युत्क्रम होची 1 बाय एस ओ एस प्लस 1 होची 1 बाय एस प्लस 1 हला ताहले देखो व्युत्क्रम भग्न संख्या द्वयर योगफल होची केते 11 बाय 30 ताहले देखो प्रश्न अनुसारे 1 by s plus 1 by s plus 1 is equal to 11 by 30. ताहले देखो एटार आमे लसागु नहीं जीवा ताहले लसागु ही जीवो s into s plus 1 हला ताहले इठी आसी जीवो s plus 1 plus s हला is equal to 11 by 30 हला ताहले देखो इठी आसी जीवो 2s एटा x s ताहले 2s plus 1 तापरे square square plus s is equal to 11 by 30 हला तापरे देखो एटा को हमें क्रॉस कर देबा ताहले केते हेबो 2x आ 30 जदी हमें ग्रहण कर देबा 60x plus 30 एठी हे जीवो is equal to 11 square plus 11x हला ताहले देखो एटी की पर्यंत तो बुझी पाथबो ताहले देखो एटा को हमें मिसाई देबा ताहले एटा हे जीवो 11 स्क्वायर प्लस 11 एक्स तापरे माइनस 16 एस प्लस सॉरी एटी माइनस हे जीवो हला डा पान लेबा को माइनस 30 इक्वल टू 0 हला ताहले देखो एठी जगह होनी हमें लिखे देबा ताहले एटा हे जीवो देखो 11 स्क्वायर ताहले एठी प्लस 7 11x माइनस
60x তাহলে এটি হয়ে যাব মাইনাস কত হলে 11 49x মাইনাস 30 ইকুয়াল টু 0 হল এটি কি আসিলা তাহলে তাহলে দেখো এটা হচ্ছে কেতে a ইকুয়াল টু 11 b ইকুয়াল টু মাইনাস 49 আর c ইকুয়াল টু মাইনাস 30 হল তাহলে দ্বি ঘাতর সূত্র হচ্ছে মাইনাস বি প্লাস মাইনাস বি স্কয়ার মাইনাস 4ac বাই 2a হল তাহলে এই সূত্র অনুসারে আমি করিবা তাহলে আনিবা এটি মাইনাস বি হচ্ছে এটা 49 র মাইনাস প্লাস মাইনাস বি স্কয়ার হচ্ছে 49 র स्क्वायर माइनस 4 ए होची 11 और सी होची कते माइनस 30 हैला बाय 2 इनटू 11 ताले एटी ए जीबो देखो माइनस माइनस कटी गला ताले एटी असला 49 प्लस माइनस एटी 49 रो वर्ग आमे बाहर करिबा ताले वर्ग को सब बड़ माने रो रखिबो 49 रो वर्ग होची 2401 एटी माइनस अछि एटी माइनस अछि एटा जदी प्लस ताले प्लस हे जइबो प्लस ताले एटा को आमे गुणन कर देबा ताले एटी 4 आ 11 जदी गुणन कर देबा 44 44 इनटू माइनस 30 ताहले केते हि जइबो एटा जे हमें गुणन कर देबा ताहले एटा हि जइबो 1320 बाय एटी केते हबो 22 ला ताहले देखो देखा जाउ थिबो आराम से बुझी पारतबो एटा हमें लिबै दे राखि जे ताहले एटी हि जइबो 49 प्लस माइनस रूट एटा जदि हमें प्लस कर देबा केते हेबो एठी 3721 बाय 22 हला ताहले देखो एठी हे जइबो 49 प्लस माइनस ताहले 3721 रो हमें वर्गमूल बाहर करिबा ताहले एटा वर्गमूल हे जइबो 61 बाय 20 हैना ताहले देखो एटी हे जइबो 41 प्लस 61 बाय 22 ताहले एटी हमें प्लस करले 110 बाय 22 इक्वल टू केते 5 बा 49 माइनस 16 बाय 22 इक्वल टू एटा केते हि जइबो एटा माइनस कर देले माइनस 12 बाय 22 ताले एठी केते आसीबो माइनस 6 बाय 11 ताले एटा ग्रहणीय नि है ऋणात्मक आमे संभव नु है हला ताले केते हला 5 ताले एठी देखो s इक्वल टू 5 हला ताले तारो क्रमिक संख्या होची केते ताले संख्या टी होची s प्लस 1 इक्वल टू केते 5 प्लस 1 इक्वल टू 6 ताले एठी संख्या टी होची 5 ओ 6 हला ताले देखो दुई नंबर त्रिपुलाई भी आराम एबे ताले देखो एबे आमे दुई नंबर आई भी आरंभ करिबा ताले दुई नंबर आई भी रो प्रश्न दिया जाय छी दुईटी क्रमिक पूर्ण संख्या रो भूत क्रम रो समष्टि 23 बाय 132 हेले संख्या तय निर्णय कर ताले देखो एथि प्रश्न को बुझो दुईटी क्रमिक पूर्ण संख्या रो भूत क्रम हला ताहले देखो आमे संख्या जानिने ताहले आमे नै जिबा मने करो
संख्याटी होची s s ओ s प्लस 1 हला ताहले देखो संख्या रा हमें व्युत्क्रम बाहर करिवा ताहले संख्या रा व्युत्क्रम होची s रो कते 1 by s ओ s प्लस 1 रो 1 by s प्लस 1 हला ताहले देखो प्रश्न अनुसार प्रश्न रे कहिछि व्युत्क्रम रो समष्टि ताहले देखो एडा हे जीव प्रश्न अनुसार प्रश्न अनुसार 1 by s प्लस 1 by s प्लस 1 इज इक्वल टू 23 by 132 हला ताहले देखो एटा को हमें लसा गु नै जीवा ताहले एटा है लसा गु हेबो s into s प्लस 1 हला ताहले एठी हे जीवो s प्लस 1 प्लस केते हेबो s प्लस कटि जीवो ताहले s इज इक्वल टू 23 by 132 हला एबे हमें क्रॉस कर देब सॉरी एठी हमें बात कर देबा एटा एठी हो 2s s s जदी प्लस कर 2s प्लस 1 बाय s स्क्वायर प्लस 1 सॉरी s हेबो s इज इक्वल टू 23 बाय 132 हला ताले देखो एटा को हमें क्रॉस कर देले केते हेबो 23 स्क्वायर एटा क्रॉस कर देबा प्लस 23s इज इक्वल टू एटा जदी हमें गुणन कर देबा ताहले एटा हे जइबो केते 264s प्लस 132 हला ताने देखो बुझी पारुथबो ताले देखो एटी जगा होनी ताहले देखो एटा को हमें मिसाई देबा ताहले एटा हे जइबो 23s स्क्वायर प्लस 23x माइनस 264s माइनस 132 हला इज इक्वल टू 0 हला ताहले देखो एटा जदी हमें मिसाई देबा केते हेबो 23 स्क्वायर ताहले एटा जदी माइनस कर देबा केते हेबो एटा माइनस करो ताहले एटा होची 241x माइनस 132 इज इक्वल टू 0 हला एतिकी ताहले एतिकी पर्यंत आराम से बुझी जाइतिबो ताहले देखो एटा को आमे उत्पादक प्रोसेस रे समाधान करिवा हला एटा को आमे दुई भाग करिवा ताले एटा हे जीवो 23 स्क्वायर हला एटा को आमे दुई भाग करिवा ताले माइनस 253 3x प्लस 12x माइनस 132 इज इक्वल टू 0 हला ताहले देखो एठी आमे नै जीवा 23x कॉमन नै जीवा ताहले एठी हेबो s माइनस 11 प्लस एठी आमे कॉमन नै जीवा केते 12 प्लस 12 ताहले एठी हेतो s माइनस 11 हला इज इक्वल टू 0 ताहले एटा हे जीवो देखो सॉरी s माइनस 1 ओ 23s प्लस 12 हला ताहले एटा हे जीवो देखो s इज इक्वल टू 11 बा s इज इक्वल टू 23s
इक्वल टू माइनस 12 ताहले एटा है जीवो s इक्वल टू माइनस 12 बाय 23 हला ताहले देखो एटा संभव नु है एटा ऋणात्मक ताहले संख्या टी होची केते 11 ताहले देखो संख्या टी केते s इक्वल टू होची 11 आ क्रमिक संख्या होची केते s प्लस 1 ताहले इठी हे जीवो केते s होची 11 प्लस 1 इक्वल टू 12 हला ताहले संख्या टी होची 11 ओ 12 ताहले देखो 2 नंबर आइ भी आराम से बुझी जाय थिबो ताहले देखो वीडियो जदी भलो लागितिबो ताहले लाइक करिवो शेयर करिवो आ सब्सक्राइब करिवो को जमार भूलिबो नाही।